नमस्कार मित्रों, आज हम आपको जो नुस्खा बता रहे हैं वो हम पहले प्रयोग कर चुके हैं और उसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। हमारा आज का विषय है सूखी खांसी। कुछ लोगों को ऐसी खांसी होती है कि वो बार बार खांसते रहते हैं, उनके फेफड़े फूल जाते हैं, सिर में दर्द होना शुरू हो जाता है, पर उनकी खांसी ठीक नहीं होती। वो हर तरह की दवाई ले चुके होते हैं, शहद ले लिया, हल्दी ले ली या एलोपैथी ले ली, और भी जो दवाइयाँ वो ले सकते थे वो सब कुछ लेके देख लिया, इंजेक्शन लगवा लिया, सब हो गया, लेकिन उनकी खांसी ठीक नहीं होती। तो हम आज बात करेंगे कि ये खांसी ठीक क्यों नहीं होती और ये खांसी होती क्यों है, इसका कारण क्या है। क्योंकि जब तक हम कारण पर काम नहीं करेंगे तो समस्या हल होना संभव नहीं है। तो इसका जो कारण है वो है पित्त। आम तौर पर माना जाता है कि जो खांसी होती है वो कफ का रोग होता है, लेकिन ये रोग है पित्त का। होता क्या है, जब आपके छाती में बलगम जमा हो जाता है और वो सूख जाता है गर्मी की वजह से, आपकी छाती भारी रहने लगती है, छाती में कुछ फंसा फंसा महसूस होता है, बार बार जो है गले में कुछ फंसा हुआ महसूस होता है, आपको खांसी उठती है, बलगम वगैरह कुछ नहीं आता है, तो आपको ये पित्त की खांसी है। पित्त जो है ये खांसी है। इसको ठीक करने के लिए मैं आपको आज एक नुस्खा बताता हूँ, बहुत ही ज़बरदस्त जो है नुस्खा है। छोटी इलायची, तेज़पत्ता, दालचीनी, ये चारों चीज़ 6-6 मास आपको लेनी है, और पीपल 2 तोले लेना है। मिश्री, मुलैठी और पिंड खजूर और मुनक्खा, ये चीज़ें जो है 4-4 तोले लेनी है। पिंड खजूर और मुनक्खे में से आपको क्या करना है, बीज निकाल लेने हैं, और फिर जो है इस पिंड खजूर और मुनक्का, इन दोनों को अच्छी तरह से खूब रगड़ दो। खूब रगड़ के जो बाकी के सामान है उसको अलग से रगड़ लो, और बाकी सामान पिंड खजूर और मुनक्के को छोड़ के जो बाकी सामान है उसको इतना रगड़ लो कि कपड़े के अंदर से उसको छाना जा सके। और फिर इस सारी सामग्री को मिला के जितनी आवश्यकता हो उस आवश्यकता के अनुसार इसमें शहद मिला दो, और शहद मिलाने के बाद फिर इसकी आप जो जंगली बेर होते हैं, छोटे छोटे बेर होते हैं, जो लाल लाल बेर बाज़ार में आते हैं, यदि आप शहर से जुड़े हुए हो तो जो छोटे बेर होते हैं उन बेर के समान या फिर चने के समान, छोटा जो चना होता है काला, उस चने के समान छोटी छोटी गोलियां बना लो। 1 से 4 गोली दिन भर में चूसनी है, बड़ी स्वादिष्ट बनेगी। और ये गोलियां चूसने से आपकी छाती के अंदर जमा हुआ कफ बड़े आराम से बाहर निकाल देंगे। ये लगभग 1 हफ्ता तक आपको चूसनी है। आपको थोड़ी कफ की समस्या होगी, क्योंकि जो कफ सूखा हुआ है आपकी छाती में, ये उसको पिघला करके वहाँ से उखाड़ के बाहर निकालेगी। तो बाहर निकालने के 2 ही रास्ते हैं, या तो मुंह के माध्यम से निकलेगा या फिर वो निकलेगा आपकी नाक के माध्यम से। आप ये मत सोचना कि हमने ये दवाई लेनी शुरू कर दी है तो अब हमें कफ की समस्या हो गई है। पहले सूखी खांसी थी, फिर थोड़ी गीली होगी, और वो गीली होने के बाद पूर्ण रूप से ठीक हो जाएगी। कुछ दिन के लिए जो चीज़ें बाई बढ़ाती हैं, जैसे आलू है, बैंगन है, गोभी है, ये चीज़ें बाई बढ़ाने वाली, चना हुआ, दालें हुई, इन चीज़ों का बिल्कुल सेवन ना करें। खूब गुनगुना पानी लें। पानी जब भी पिए 5-7 दिन गुनगुना ही पिए। ये 100% इसका रिज़ल्ट है। पहले या दूसरे दिन आपको रिज़ल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। हमने प्रयोग करके देखा है। आप इसको प्रयोग करें अपने विवेक पर, इसका कोई दुष्परिणाम नहीं होता, लेकिन फिर भी आप किसी आपके संपर्क में कोई योग्य वैद्य हो, डॉक्टर हो, उनके संपर्क में आकर के जो आप इसका प्रयोग करें, निश्चित रूप से आपको इसका लाभ होगा। इन्हीं शब्दों के साथ नमस्कार, वंदे मातरम, जय सिया राम, जय गौ माता की।